नमस्कार, आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हेल्थ एक्सपर्ट शर्मजीत सुप्रेनो आयुर्वेदा से। आज हम गांव कालवाना के अंदर पहुंचे हैं, जहां पे मेरे साथ एक आंटी जी बैठे हैं। इनको सांस की प्रॉब्लम थी और इनसे मैं जानना चाहूँगा कि सुप्रेनो आयुर्वेदा की मेडिसिन लेने के बाद ये कितना कि इनको आराम है, ये अपनी ज़ुबानी बताएंगे। अभी हम इनसे बातचीत करेंगे। हाँ जी, बताइए आंटी जी। नाम सिद्धू है। जी नाम कल्याणा जी है। जी दवाई में लेना भी बहुत बढ़िया है। 15-16 साल हो गए कोई बीमारी नहीं बिल्कुल। है। में दवाई से कोई नहीं है, ये बहुत बढ़िया है। ठीक है। तंदुरुस्त है। अब मैं दवाई ले घटी पी लियो पहला 45 तो पानी पानी पीते बड़ा बढ़िया हो मेरे भाई को और को कोई बढ़िया राम आत कोई बेस्ट है। किसने दी थी आपको दवाई जी? हाँ जी, आप वो भी डॉक्टर साहब। ठीक है जी। और आप मतलब सांस के लिए सूटा वगैरह भी लिया करते थे? सूटा में 250 तो बोले थी। बिल्कुल बिल्कुल। फिर मैं आप कम डोज में कर दिए 100 रुपया में दिया वो लेती है। ठीक है। वो दिन में दवाई ले लेती 4 ही ले लेती तो सांस को सकता है। ठीक है। और अभी दवाई जो मैं वो सूटा साटा सब बंद कर दिया। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये आपने सुना आंटी जी ने बोला कि मैं इन दवाइयों से ठीक हुई हूँ। पहले इनको काफ़ी परेशानी थी, ठीक है, सांस की दिक्कत 15 सालों से ये बता रहे थे और 15-16 सालों से ये बता रहे दिक्कत है, सूटा ये लिया करते थे। आपको मैं बता दूं कि सुप्रेनो आयुर्वेदा का मार्गदर्शन कवाथ लेने से ये ठीक हुए हैं। इसके बाद हमारी 5 प्रकार की तुलसी जो है उसको यूज़ करने से ये ठीक हुए हैं। और एक हमारा कफ सिर जो आता है, इसको लेने से इनकी जो 16 साल की जो दिक्कत है सांस की वो ठीक हो गई है। हमारे बिल्कुल। और आंटी जी तलवाड़ा झील से हैं वैसे तो, और आज हम यहाँ कालवाना आए हुए थे तो हमें इन्होंने समय दिया कि आपकी दवाइयों से हमें बहुत अच्छा आराम मिला है। धन्यवाद इन्होंने किया। हमारे मेहनती डिस्ट्रीब्यूटर हैं पूनम जी दारेवाड़ा से, इन्होंने इनको गाइड किया और अच्छी तरीके से इनकी मेडिसिन चलाई और उनको ठीक किया। और मैं इन सभी जो मेडिसिन इन्होंने ली है, यूज़ की है, इन्होंने इतना अच्छा रिजल्ट दिया है, तो मैं स्पेशली थैंक करना चाहूँगा सुप्रेनो आयुर्वेदा का, जिन्होंने इतनी अच्छी मेडिसिन जो बनाई है और लोगों को ठीक करती है, उनका स्वास्थ्य जो है बढ़िया करती है। धन्यवाद।